घर में हर 10 दिन बाद एक स्प्रे कर दिया करें, जिससे मच्छर मर जाएगा और आपको मच्छर नुकसान नहीं देगा। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर जाफर हुसैन जाफरी। जैसा कि आपको मालूम है कि नवंबर का महीना है, इसमें स्मोक बढ़ जाता है, फ़िज़ा आलूदा हो जाती है। अगर बारिश ना हो तो स्मोक के असरात इंसानी जिस्म पर होना शुरू हो जाते हैं, जिससे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार की शिकायत बढ़ जाती हैं। इसके साथ साथ इस महीने में मच्छर भी मौजूद होता है, जिससे मलेरिया होने का ख़दशा होता है, डेंगू होने का ख़दशा होता है। इससे आप बच कैसे सकते हैं? आपने मास्क का इस्तेमाल करना है, घर में मच्छरदानी का इस्तेमाल करना है और घर को मच्छरों से पाक रखना है। वो कैसे? आप मच्छर मार घर में हर 10 दिन बाद एक स्प्रे कर दिया करें, जिससे मच्छर मर जाएगा और आपको मच्छर नुकसान नहीं देगा। कहीं किसी जगह पे घर के नज़दीक किसी जोहड़, अगर किसी जगह पानी खड़ा हो तो उसे खुश्क कर दें या उस पर स्प्रे मार दें, जिससे मच्छर मर जाएगा। स्मोक से बचने के लिए आप मास्क का इस्तेमाल करें और बिला वजह सफ़र न करें। अगर बारिश हो जाए तो फिर फ़िज़ा साफ़ हो जाती है। यकीनन ये महीना, इसमें बारिशों का कम इम्कान होता है, इसलिए स्मोक के असरात से बचने के लिए आप मास्क का इस्तेमाल करें और साथ साथ बिला वजह सफ़र न करें और कहीं घर में धुआं न लगाएं, क्योंकि धुएं से आलूदगी बढ़ती है और स्मोक बढ़ जाता है। होम्योपैथिक में इसका इलाज क्या है? होम्योपैथिक में इस मौसम की जो सबसे बेहतरीन दवा है, वो दवा है सोरानियम 1 mg। हर हफ्ते एक खुराक लें। इसके अलावा लिडियम पाल 200 ताकत में हर तीसरे चौथे दिन एक खुराक ले लिया करें। आप मच्छर के असरात से बच जाएंगे, क्योंकि मच्छर या कोई मक्खी काट ले तो उसके लिए सबसे बेहतरीन दवा है लिडियम पाल। इसके साथ साथ इस मौसम की जो ख़ास दवाएं हैं वो रस्टाक्स 200 ताकत में सुबह शाम ले सकते हैं। इसके अलावा डल्का मारा सुबह शाम ले सकते हैं, सबाडीला सुबह शाम ले सकते हैं। अगर आपको बार बार नज़ला ज़ुकाम की शिकायत हो रही है तो एकोनाइट 200 ताकत में सुबह शाम 2-3 रोज़ लेंगे तो वो असरात भी ख़त्म हो जाएंगे। सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी, किसी करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर के मशवरे के बगैर ये दवाएं इस्तेमाल ना करें। यकीनन हमारी वीडियो आपको पसंद आएगी। आप हमारी वीडियो को लाइक भी देंगे और वीडियो को आगे शेयर करेंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।